ग्यान येगे की इस अनोखी कक्षा में आपका स्वागत है। मैं हूँ आती। चलिए शुरू करते हैं आज का अध्याय। MS Word 2003 में आज हम सीखेंगे टेबल में किसी कॉलम या रो का आकार बदलना, टेबल में किसी कॉलम यानि खड़ी लाइन को डिलीट करना, टेबल में किसी रो यानि आड़ी लाइन को डिलीट करना, और टेबल को डिलीट करना। आईए सबसे पहले हम सीखते हैं किसी भी कॉलम या रो का आकार बदलना आपको जिस भी कॉलम का आकार बदलना हो वहां जाकर के आप पहले अपने करसर को वहां रखें माली जी हम इस कॉलम का आकार बदलना चाहते हमने अपना करसर यहां पर रखा अब आप इस column का आकार बदलना चाहते हैं इसलिए इस column पर इस तरह से आप pointer को ले जाएं इसको click करके drag कर लें जितना आकार आपको बढ़ाना है उतना आप drag कर लें ये देखिए हमारे column का आकार बदल गया इसी तरह से अगर आप row का आकार बदलना चाहते हैं तो जिस row का आपको आकार बदलना है वहाँ पर आप click करें और उस row पर उस line पर आप अपने pointer को रख उसको click करके drag कर लें ये देखिए ये हमारी row का आकार बदल गया अब हम देखते हैं कि किसी column को या row को कैसे delete किया जाएं जिस भी column या row को आप delete करना चाहते हैं सबसे पहले अपना cursor वहाँ रखें इस column को हमें delete करना है तो हमने cursor यहाँ रखा उसके बाद हम menu बार में table option पर जाकर के click करेंगे यहाँ पर आप देखेंगे delete option है जब आप delete option में जाएंगे तो side menu खुलेगा इसमें चूँकि हम column delete करना चाहते हैं तो column पर जाकर के click कर दें और यह देखें यह हमारा column यहाँ से delete हो गया अब अगर आपको row delete करना है तो अगर हम यह row delete करना चाहते हैं तो हम यहाँ पर पहले click कर दें फिर उसी तरह से menu बार में table option पर जाकर click करें delete में जाएं और row पर जाकर के click कर दें यह देखें हमारी row भी delete हो गई और आईए अब सीखते हैं table को delete करना अगर आपको table को delete करना है तो ध्यान रखें आपका cursor table पर कहीं भी होना चाहिए मतलब table में अंदर होना चाहिए तो पहले यहाँ पर आप click कर दें cursor यहाँ आगया अब आप table option पर जाएं delete में जाएं side menu में table option पर click कर दें यह आपकी table delete हो गई MS Word 2003 में आज हमने सीखा table में किसी column या row का आकार बदलना table में किसी column को delete करना table में किसी row को delete करना और table को delete करना हुआ कर दो